بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد قابل احترام بھائیو دوستو اور بزرگو نکاح اور شادی یہ نبیوں کی بڑی سنتوں میں سے ایک سنت ہے اور یہ سنت ایسی ہے کہ جنت میں بھی تھی دنیا میں بھی ہے اور جنت میں بھی انشاءاللہ رہے گی اللہ تعالیٰ خود نکاح پڑھائیں گے وَزَوَّجْنَاهُمْ بِحُورٍ عِينٍ کہ حور عین کے ساتھ ہم نکاح پڑھائیں گے یہ بہت بڑی سنت ہے بس اس کے اندر صرف شرط یہ ہے کہ نکاح کے اندر سنتوں کا اہتمام کیا جائے میاں بیوی کا جو رشتہ ہوتا ہے یہ بہت اہم رشتہ ہوتا ہے اس کو اللہ نے اپنی نشانیاں بتایا ہے قرآن میں ماں باپ کا رشتہ ہے تو اسے نشانی نہیں بتایا قرآن شریف میں کوئی قرآن کی آیت نہیں ملے گی کہ ماں باپ کا رشتہ یہ نشانی ہے بھائی بھائی کا رشتہ کہ یہ نشانی ہے نہیں ایک بہن بہن کا رشتہ کہ یہ نشانی ہے نہیں میاں بیوی کا رشتہ نشانی قرار دیا وَمِنْ آیَاتِهِ اَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً ہماری نشانیوں میں سے ہے کہ ہم نے تمہارے لیے جوڑے بنائے انسان انسان سے اللہ نکاح کرواتا ہے کہ عورت جو ہے یہ بھی انسان ہے کہ مرد جو ہے یہ بھی انسان ہے اور یہ کیوں کیا تاکہ جو ہے تمہارے اندر آپس میں محبتیں ہوں جوانی میں محبت ہوتی ہے بڑھاپے میں ایک دوسرے پر شفقت ہوتی ہے جوانی میں میاں بیوی ایک دوسرے کو پیار دیتے ہیں اور بڑھاپے میں ایک دوسرے پر رحم کرتے ہیں میں نظام الدین میں رہتا تھا بنگلے والی مسجد میں تو ایک بڑے میاں آتے تھے وہ کہتے تھے کہ حضرت دعا کیجئے کہ حجن کی طبیعت ٹھیک ہو جائے میں پوچھتا تھا بھی حجن کی کیا عمر ہے یہ کہا 80 سال کی عمر ہے اچھا کیا بیماری ہے یہ کہا اس سے ڈائیبیٹس بھی ہے ہارڈ بھی ہے بلڈ پریشر بھی ہے ساری بیماریاں گناتے تھے بڑے میاں اور کہتے تھے کہ حضرت دعا کیجئے کہ اس کی طبیعت ٹھیک ہو جائے جب نماز کے لیے جاتا تھا قریشی مسجد میں وہ حجن بیٹھی رہتی تھی ایک مولوی صاحب دعا کیجیے حضرت جی دعا کیجیے کہ حاجی حضرت کی طبیعت ٹھیک ہو جائے دونوں بیٹھے رہتے تھے تو میں نے کہا آپ کی کیا عمر ہے حاجی صاحب ایک 90 سال اور ان کے 80 سال ایک دوسرے کو جو کہتے ہیں نا پہلے میں مروں یہ نہ مرے وہ کہنے پہلے میں مروں یہ نہ مرے اسے رحمت کہتے ہیں اسی لیے قرآن میں یہ جملہ بعد میں لائے وَمِنْ آیَاتِهِ اَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً مودہ کہتے ہیں محبت کو اور رحمت کہتے ہیں شفقت کو تو بڑھاپے میں ایک دوسرے پر شفقت کرتے ہیں اور جوانی میں ایک دوسرے کو پیار دیتے ہیں یہ تو یہ نشانی بتایا قرآن شریف کے اندر کہ میاں بیوی کا رشتہ نشانیوں کا ہے اللہ کی نشانی بہت بڑی چیز ہوتی ہے جیسے آسمان کو نشانی بتایا زمین کو نشانی بتایا سمندروں کو نشانی بتایا کہ نشانیاں ہیں ہوائیں کہ یہ نشانیاں ہیں اللہ تعالیٰ کی اسی طریقے زمین سے غلو کا اگنا یہ نشانی ہے ساری انسان ساری انسانیت دیکھتی ہے اسی طریقے سے موسموں کا عدل بدل ہونا کبھی سردی ہے کبھی گرمی ہے کبھی بارش ہے یہ ہماری نشانی ہے تو میاں بیوی کا رشتہ یہ بہت نازک رشتہ ہوتا ہے بہت نازک اس کو دوربین سے نہیں دیکھا جاتا کہ میاں بیوی کا رشتہ تو آدمی دوربین سے دیکھے یہ کہ یہ نہیں ہوتا کیوں نہیں ہوتا اس لیے کہ میاں جو ہے وہ بھی انسان ہے بیوی جو ہے وہ بھی انسان ہے غلطی تو انسان سے ہی ہوتی ہے اس میں نبھانا ہوتا ہے آدمی نبھائے جتنا ہو سکے نبھائے
पर्दा डाले पर्दा डाले पर्दा डाले, मोहब्बतों के साथ ले कर चले, मिजाज के ख़िलाफ़ होगा। कभी भी ऐसा नहीं होगा कि कोई बीवी, अगर कोई आदमी ये सोचे कि मुझे ऐसी बीवी मिले कि उसमें कोई ऐब ना हो, तो बगैर बीवी के रहेगा वो। और अगर कोई औरत ये सोचे कि मुझे ऐसा शौहर मिले कि उसमें कोई ऐब ना हो, तो बगैर शौहर के रहेगी वो। ऐब तो है, बेऐब जो है अल्लाह की ज़ात है। अंबिया जो है ये मासूम है, कि बेऐब कौन है? अल्लाह अल्लाह की ज़ात। इंसान है तो इंसान के अंदर तो ऊंच नीच ये होगा, निभाना है। मियाँ बीवी के रिश्ते को निभाना, फिर शादियाँ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में जो होती थी बहुत सीधे साधे तरीक़े पर, हम तो सोच भी नहीं सकते। तवाफ़ कर रहे हैं अब्दुल्लाह इब्न उमर, हदीसों में आता है अब्दुल्लाह इब्न उमर तवाफ़ कर रहे हैं, तवाफ़ करते करते एक नौजवान ने कहा आपकी फला बेटी से निकाह करना चाहता हूँ। आज किसी की हिम्मत है कहने की? तवाफ़ करते करते नहीं, मस्जिद में आकर अगर कोई किसी को कहेगा आपकी फला बेटी से निकाह करना चाहता हूँ, मार खाएगा वो, माशरा नहीं है। और वहाँ तवाफ़ कर रहे हैं बैतुल्लाह का, बैतुल्लाह का तवाफ़ करते करते वो आदमी कह रहा है कि आपकी फला बेटी से मैं निकाह करना चाहता हूँ। तो अब्दुल्लाह इब्ने उमर ने जवाब नहीं दिया, इबादत में मशगूल थे, तवाफ़ कर रहे थे। जब तवाफ़ से फारिग हो गए तो अब्दुल्लाह इब्ने उमर ने अपने शागिर्दों को कहा, वो नौजवान कहाँ है जब मैं तवाफ़ करते कर रहा था उसने मांगा डाला था, वो कहाँ है, बुलाओ उसको। ढूंढा हरम में, कहीं नहीं मिला। भी बाहर होटलें हैं, मुसाफिर खाने जहाँ लोग ठहरते हैं वहाँ जाके देखो कहीं होगा, मगर कहीं नहीं मिला। खैर, अब्दुल्लाह इब्ने उमर जो है वो चले गए मदीना मुनव्वरा। जब मदीना मुनव्वरा पहुँचे तो वहाँ मस्जिद नबवी में अब्दुल्लाह इब्ने उमर अपने साथियों को दर्स दे रहे थे या बातों में मशगूल थे, इतने में वो नौजवान सामने से गुज़रा। अरे वो जा रहा है, वो जा रहा है, उसको बुला उसको बुला उसको बुला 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 बुलाया और बिठाया, बिठा कर इकराम किया। फिर कहा भाई आपने मांगा डाला था, लेकिन ये कि मैं उस वक्त तवाफ़ कर रहा था, इबादत में मशगूल था, दुआ कर रहा था, उस वक्त बात करना मैंने मुनासिब नहीं समझा। अब तुम्हारा क्या इरादा है बताओ? ये शादियाँ थी हमारी शरीयत में, अब तुम्हारा क्या इरादा है? तो उसने कहा हज़रत मेरा इरादा तो है, लेकिन आपने चूँकि जवाब नहीं दिया मैं समझा कि शायद आपका मंशा नहीं, इरादा नहीं है। फरमाया नहीं नहीं ये बात नहीं, मैं इबादत में मशगूल था और तवाफ़ करते करते शादी की मैं क्या बात करूँ, बात भी कर लूँगा। कहा तो मेरा इरादा है इरादा तुम्हारा है, चलो खड़े हो जाओ। अपने शागिर्दों को लिया, ये होने वाले दुल्हे को लिया और घर गए, और घर जाकर बीवी से और बेटी से कहा भाई वो नौजवान ने जो मांगा डाला था तवाफ़ करते करते, वो नौजवान अब है यहाँ, अब तुम इस्तखारा कर लो, अगर बात है तो बिस्मिल्लाह करके निकाह कर दे या मना कर दे वो उसको। बीवी ने कहा नहीं नहीं, ये अच्छा नौजवान है, दीनदार है, इबादत गुजार है। बच्ची से पूछा, बेटी ने कहा कि हाँ हाँ वही निकाह हो गया उसका, और निकाह करके बच्ची को रुखसत कर दिया और मुख्तसर तरीक़े पर वलीमा कर दिया। ये निकाह थे। अच्छा, ये जो मैंने एक किस्सा बयान किया आपको, ऐसे बहुत किस्से, अब्दुल्लाह इब्ने मुबारक की शादी का किस्सा भी अजीब है, इमाम अहमद इब्ने हम्बल की शादी का किस्सा भी अजीब, अनस इब्ने मालिक की माँ की जो शादी उम्मे सुलेम उनका किस्सा भी अजीब। अनस इब्ने मालिक से सब वाकिफ़ हैं, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खादिम थे। जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा आए तो माँ ने जो है अनस इब्ने मालिक का हाथ हुज़ूर के हाथ में दे दिया। ये कहा वैसे बच्चे बेटा ये बच्चा है मेरा, तुम्हारी खिदमत करेगा। तो हज़रत अनस इब्ने मालिक कहते हैं कि मेरी ज़िंदगी का अक्सर हिस्सा जो है हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में गुजरा। उनके वालिदा की शादी कैसे हुई,
ये बेवा हो चुकी थी। तो मदीना मुनव्वरा में एक मालदार आदमी थे, उनका नाम था अबू तलहा, और ये भी खूबसूरत थी, जवानी में बेवा हो गई। तो अबू तलहा ही मुशरिक थे और ये उम्मे सुलेम मुसलमान थी। तो अबू तलहा आए और अबू तलहा ने आकर कहा कि मैं उम्मे सुलेम तुम्हारे साथ निकाह करना चाहता हूँ, क्या ख्याल है तुम्हारा? तो उम्मे सुलेम ने कहा कि अबू तलहा बताओ आसमान किसने पैदा किया? इनका अल्लाह ने। इनका तुमको किसने पैदा किया? इनका अल्लाह ने। ये दरख्त किसने पैदा किए? इनका अल्लाह ने। कि जिन मूर्तियों को तुम इबादत करते हो उनको किसने पैदा किया? इनका अल्लाह ने। कहा अफला तस्ताई, तुझे शर्म नहीं आती कि जो है जिस चीज़ को अल्लाह ने सब चीज़ों को पैदा किया तो अल्लाह को छोड़कर तू बुत की पूजा पाठ करता है, अल्लाह को छोड़कर तू दरख्त की पूजा पाठ करता है, अल्लाह को छोड़कर तू ज़मीन की पूजा पाठ करता है? तब वो तलहा जो है कि बच्चों के पीछे कर लोगे, अबू तलहा जो है वो सोचने पर मजबूर हो गए कि क्या बात कह रही। तो फरमाया कि देख मेरे साथ शादी का इरादा है आपका? ये फरमाया इरादा तो है। ये फरमाया कि मुसलमान हो जा तो फिर अपना जोड़ा जमेगा, मुसलमान नहीं होता तो नहीं जमेगा। तो अबू तलहा ने कहा ये तो मुझे सोचना पड़ेगा। ये हजरत अनस इब्ने मालिक की माँ का किस्सा सुना रहा हूँ, अनस इब्ने मालिक की माँ का किस्सा, यानी हुजूर के ख़ास लोगों का, तो जो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ास लोग थे। यही उम्मे सुलेम है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब उनके घर में दोपहर के वक्त में आराम करने जाते थे तो उम्मे सुलेम जो है एक बोतल लेती थी और हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पसीना जो टप टप गिरता था तो उस बोतल में जमा करती थी, उसे फिर इस्तेमाल खुशबू के तौर पर इस्तेमाल करती थी। ये उम्मे सुलेम है। ये इनकी शादी का किस्सा सुना रहा हूँ, मदीना मुनव्वरा का किस्सा है। तो उम्मे सुलेम ने कहा अगर तुम शादी करना चाहती हो मेरे साथ तो मुसलमान हो जाओ, तुम शादी करना चाहते हो मुसलमान हो जाओ, फिर मैं तैयार हूँ। तो अबू तलहा ने कहा भाई ये तो सोचना पड़ेगा, धर्म छोड़ना यानी पूरे घर वालों से लड़ना, ये तो मैं सोचूंगा। उम्मे सुलेम ने कहा ठीक है सोच लो। दो तीन दिन के बाद ये अबू तलहा आए, अनस इब्न मालिक भी बैठे हुए थे, माँ भी बैठी हुई थी, और कहा अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्नक रसूलल्लाह, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदर रसूलल्लाह। मुसलमान हो गए। जहाँ मुसलमान हुए तो रिवायतों में आता है कि अनस इब्न मालिक की जो वालदा थी उन्होंने कहा अब आप मुसलमान हो गए हो, मैं भी मुसलमान हूँ, तो आपने जो इतनी कुर्बानी दी तो मैं भी कुर्बानी देती हूँ, मेरा मेहर माफ। ये मेहर का माफ करना ये बड़ी चीज़ होती है, जो मेरा तेरा माफ। और अनस इब्न मालिक से कहा या अनस ओ अनस मेरा निकाह बढ़ा दे इसके साथ। तो बेटे ने माँ का निकाह बढ़ाया, ये सादगी थी। चुनाती फिर जोड़ा दोनों का बराबर चला, उम्मे सुलेम अबू तलहा, उम्मे सुलेम अबू तलहा। अनस इब्न मालिक के ये जो सौतेले बाप हुए, अनस इब्न मालिक हर वक्त हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रहते थे, खिदमत में हदीसें सुनाते थे, ये करते थे। क्योंकि अनस इब्न मालिक की माँ के किस्सा है इतना अजीब लगता है कि अरे इतने बड़े लोग शादी ऐसे हुई। शादियाँ जो है ये वो चाहती है सादगी को, उसका हुस्न जमाल ही है। चलता चलता शादियाँ होती थी हमारे वहाँ यानी हिजाज में, चलते चलते। अब भी जो है अरब हमारे पास आते हैं, हमारे दोस्त जैसे शकील भाई, यूसुफ भाई, नासिर भाई, जैसे हमारे जानने वाले दार लाहियान ख़ानदान है, वो आते हैं बैठते हैं, अच्छी खासी बात हो रही है और हमारे प्रोग्राम होते हैं ना, वहाँ अरब भी हैं, उनकी औरतें भी हैं, ये सब हैं, वहीं बैठे बैठे शेख यूनुस आना उरीद आना तसव्वज मा बिनती, वो लड़की भी सुन रही का अंदर, ये बाप बैठा हुआ है,
इसकी बेटी के साथ निकाह करना चाहता हूँ, तो मत आप ही निकाह पढ़ा दो मेरा। और तीसरा निकाह है, क्या कहते थे तीसरा, वो भी सुन रही, ये भी सुन रहे, सब सुन रहे। तो वो ये जो बाप हेल बैठा हुआ कहता है, नाम या बिनती समेत, समझ गए आप लोग? अरे बेटी बेटिया सुन लिया, तो क्या कहते अंदर से, आना मुस्ताई, मैं तैयार हूं, तेरी माँ ने सुना, ये तो सुना, तो क्या करेंगे? ये का तवक्कल अल हय अल्लज़ी ला यमूत, ये जवाब होता है औरतों का, तवक्कल अल हय अल्लज़ी ला यमूत, यानी अल्लाह पर भरोसा करो, तवक्कल अल्लाह। मेहर ये का ऐश तबगा, जो तुम्हें चाहिए, उनके यहाँ कबायली मेहर होते हैं, कबायली मेहर, मेहर कबायली का मतलब ये कि हमारे कबीले में कौन सा मेहर चलता है, और मैं निकाह पढ़ा देता हूँ काजी साहब, निकाह हो गया माशाल्लाह, दो दिन के बाद वलीमा हो गया, वलीमे में जो है वो फिर जमा हो गई गैदरिंग, यानी लोग जमा हो गए, बयान हो गया शादी। अरबों में लड़कियां भगाने का नहीं है, हमारे लड़कियां भगाते हैं ना, ये हिंदुस्तान पाकिस्तान बांग्लादेश में ये बर्मा ये बीमारी यहाँ है, इंडोनेशिया मलेशिया में भी नहीं है, ऑस्ट्रेलिया में भी नहीं है, फिजी में भी नहीं है, लेकिन ये जा खून जाएगा हिंदुस्तान पाकिस्तान बांग्लादेश का, वहाँ लड़कियाँ भगाने का है लॉ मैरिज। अरबों में लॉ मैरिज नहीं है, कभी भी मेरी इतनी ज़िंदगी गुजरी अरबों में, आपके मेरे शागिर्द यहाँ जितने हैं उतने ही अरबों में, कतर में, दुबई में, मस्कत में, सऊदीया में, मक्का में, मदीना में, सब हमारे शागिर्द हैं। कभी भी हमने, हाँ इतना है क्यों कहेंगे मुझे इससे निकाह करना है। माँ बाप तैयार हो गए तो ठीक, माँ बाप तैयार नहीं हुए तो उसको भगाएंगे नहीं, लेके नहीं जाएंगे। ये लैला मजनून जो थे बहुत मोहब्बत थी, किससे मारू मशहूर है, लेकिन मजनून कभी लैला को भगा के नहीं ले गया, उनके किस्से बहुत, हज़रत उमर ने उसके मजनून के जो लैला के अब्बा से कहा, भाई मैं पैगाम देता हूँ मजनून का निकाह करा दे लैला के साथ, मस्जिद नबी में हज़रत उमर ने बुलाया, भाई कहाँ है वो लैला का अब्बा कहाँ है, चूँकि मौल्ला है ना, लैला मजनून जो है ये मौल्ला के रहने वाले थे, मौल्ला का मतलब ये है कि मदीना मुनव्वरा से हम तबुक जब चलें तो सबसे पहले खैबर आता है, खैबर के बाद मदायन साले आता है, हज़रत साले अलैहिस्सलाम की ऊँटनी का जो किस्सा हुआ वो, मदायन साले के बाद ये मौल्ला आता है, लैला मजनून का गांव, दुनिया में सबसे ज़्यादा जादू वहाँ होता है मौल्ला में, सबसे ज़्यादा जादू, घर घर में जो जादू की आयत लिखी हुई मिलेगी। उसके बाद आता है तबूक, उसके बाद आता है जॉर्डन, ये उसकी पटड़ी है, जैसे या बम्बई से चलो दिल्ली के लिए तभी वापी आता है, वापी के बाद नौसारी आता है, बलसाड़, नौसारी, सूरत, भड़ूच, बड़ोड़ा, फिर ऐसे होते होते गाड़ी आगे चलती है, वैसे ये तबुक जाना हो तो ले मॉल हमारा सफर वहाँ होता है। एक बार तो हिंदुस्तान के बड़े मियाँ हमारे साथ थे, अरब भी थे, एक बड़े मियाँ ने कहा कि हज़रत आपके साथ मुझे भी थोड़ा सा एक सफ़र करना है, मैं कहा चाचा बैठ जाओ, बिठा दिया। अब जब मोहल्ला हम पहुँचे तो मैंने बड़े मियाँ से कहा लैला मजनून का गांव आ गया, तो बड़े मियाँ ने कहा हजरत उसको मकान कहाँ है, लैला का मकान कहाँ है, मकान कहाँ है, अरे मैंने कहा अब तो एयरपोर्ट बन गया, वो अभी जो नया एयरपोर्ट बना है वही जगह है, वो जो नया एयरपोर्ट बनाया है अभी वो वही जगह है मोहल्ला। लेकिन कभी भी मजनून ने लैला को भगाया नहीं, कोई किस्सा आपको नहीं मिलेगा। अब्दुल्ला इब्न अब्बास के ज़माने में एक नौजवान ने आकर कहा, अब्दुल्ला इब्न अब्बास जो है ये अमीरुल मोमिनीन फिल कुरान वल हदीस, एक तो अमीरुल मोमिनीन फिल हदीस होता है और एक अमीरुल मोमिनीन फिल कुरान वल हदीस, ये अब्दुल्ला इब्न अब्बास, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे रहते थे और सब बच्चे सामने खड़े रहते थे, सब बच्चों को कहते थे मैं यहाँ बैठा हूँ दौड़ लगाओ, जो सबसे पहले मुझे टच करेगा मैं उसको हदिया दूँगा।
तो सब बच्चे जो लाइन लगा के खड़े रह जाते थे, अबादिला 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 का मतलब अब्दुल्ला इब्न उमर, अब्दुल्ला इब्न अब्बास, अब्दुल्ला इब्न जुबैर, अब्दुल्ला इब्न अमर इब्न आस, ये अबादिला। जयानब जयानब यानि जैनबे, मदीना मनवरा बहुत होती थी तो ये अबादिला बहुत होते थे, बड़े बड़े अबादिला ये थे। कभी तुम आप मुझे टच करो तो बच्चे सब दौड़ते, सबसे पहले अब्दुल्ला इब्न अब्बास हुजूर से चिमट जाते, तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चिमटा देते उनको और दुआ देते, अल्लाहुम्मा फक्किहु फिद्दीन, अल्लाहुम्मा अल्लिमु तावील, अल्लाहुम्मा फक्किहु फिद्दीन, अल्लाहुम्मा अल्लिमु तावील, अल्लाहुम्मा फक्किहु फिद्दीन, अल्लाहुम्मा अल्लिमु तावील। अपने बच्चों को जब प्यार करो ना तो प्यार करते करते ये दुआ मांगा करो। छोटे बच्चे होते हैं उनको जब अपने सीने से लगाओ तो ये दुआ मांगनी चाहिए। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये दुआ मांगते थे, अल्लाहुम्मा फक्किहु फिद्दीन, अल्लाहुम्मा अल्लिमहु तावील, ए अल्लाह इसे दीन की समझ दे, ए अल्लाह इसे तफसीर का इल्म दे। चुनांचे तफसीर में सबसे ज़्यादा मकबूल अब्दुल्ला इब्न अब्बास की तफसीर होती है। जहाँ हज़रत उमर अटक जाते तो हज़रत उमर अटकते ही अब्दुल्ला इब्न अब्बास को बुलाते। हज़रत उमर के मुकाबले में इनकी उम्र तो बहुत छोटी थी अब्दुल्ला इब्न अब्बास की, बिठाते और कहते गुस या गव्वास, गुस या गव्वास, ए समंदर में गोता लगाने वाले, इल्म के समंदर में गोता लगा और मोती निकाल। ये अब्दुल्ला इब्न अब्बास ये बैठे हुए थे, उनका शागिर्द खड़ा हो गया, हज़रत मदीना मुनव्वरा की एक लड़की से मुझे मोहब्बत हो गई। इश्क नहीं, इश्क अलग चीज़ है, मोहब्बत अलग चीज़ है। वल्लदी नामनु अशद्द हुब्बल लिल्लाह, ये मोहब्बत। इश्क का जुमला कुरान में नहीं मिलेगा, इश्क में जो है शैतानी शैतानी रंग होता है, मोहब्बत में शैतानी रंग नहीं होता, अल्लाह का रंग होता है। फितरी तौर पर अल्लाह मोहब्बत डालता है, फितरी तौर पर। वल्लदी नामनु अशद्द हुब्बल लिल्लाह। तो अब्दुल्ला इब्न अब्बास ने कहा फिर क्या हुआ? यूँ कहा हजरत मैं गया माँ बाप के पास, नहीं पहले लड़की से पूछा भी मेरे साथ शादी करेगी, उसने कहा करूँगी। माँ बाप से पूछा, माँ बाप ने कहा नहीं करनी। अच्छा नहीं करनी तब क्या करेंगे? नहीं हमें तो दूसरी जगह तय किया है। एक हफ्ते का बाद उसका निकाह हो गया दूसरी जगह। मुझे बहुत गुस्सा आया, ये अब्दुल्ला इब्न अब्बास के ज़माने का किस्सा है, जो वो आ जाए तो मुझे कह देना। हाँ ठीक है, आप नासिर भाई फिक्र मत करना, इंशाल्लाह मगरिब तक बयान करूँगा, टेंशन मत लेना इनको, आप टेंशन मत, मगरिब तक इंशाल्लाह बयान करूँगा तो तुम्हारा मजमा थकना नहीं चाहिए। तो अब्दुल्ला इब्न अब्बास ने पूछा फिर तूने क्या किया? यूँ का आदत में तो खाली आता फंस आ गया, बहुत फंसा, बहुत सर हाजत की नमाजें पढ़ी, बहुत वजीफे किए, बहुत दुआएं मांगी मंगवाई, लेकिन उस लड़की से मेरा निकाह नहीं हुआ। अब पता चला कि वो लड़के का निकाह तो दूसरी जगह हो गया, मुझे जुनून चढ़ा, ऐसा जुनून चढ़ा, ऐसा जुनून चढ़ा कि तलवार ली और तलवार लेकर उसके घर गया और उसके कत्ल कर दिया। हदीस शरीफ में आता है। तो अब्दुल्ला इब्न अब्बास ने कहा आप क्यों आए हो, क्या पूछने आए हो? भाई ठीक है, तुम्हें मोहब्बत हो गई, तुमने मांगा डाला, कबूल नहीं किया और फिर तुम उसकी शादी दूसरी जगह हो गई, अब तुम्हें गुस्सा आया, गुस्से में तुमने लड़की को कत्ल कर दिया, अब पूछना क्या चाहते हो ये बताओ। तो उसने कहा मैं पूछने ही आया हूँ कि अब वो जुनून और जज्बा वगैरह सब उतर गया है अल्हम्दुलिल्लाह, सिर्फ इतना मुझे बता दें कि मेरे माफ़ी की कोई शक्ल है कि नहीं, इतना बता दें बस। तो अब्दुल्ला इब्न अब्बास खामोश रहे और खामोश रहने के बाद कहा हाँ तेरी माफ़ी की शक्ल है, तेरी माँ जिंदा है? यूँ कहा ना, माँ का इंतकाल हो चुका है। खाला जिंदा है? यूँ कहा ना, खाला का भी इंतकाल हो गया है। अच्छा तो एक काम कर, तुब इलल्लाह तौबतन नसूहा, अल्लाह की तरफ खूब तौबा कर, अल्लाह की तरफ रुजू कर और खूब अल्लाह ताला से माफ़ी मांग, और तुझसे गुनाह हो गया तो नेकियों को पीछे लगा दे, कभी भी गुनाह हो जावे तो नेकियों को पीछे लगा दो तो वो नेकियाँ गुनाह को भगा देगी। लिख दिया,
से नहीं, यानी उसकी ज़रूरत है। अच्छा यानी अच्छा निका मुझे पढ़ाना है अच्छा ये है इनका यानी हाँ ठीक है मुझे दे दो हाँ ठीक। अब अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास ने कहा कि तू माफ़ी मांग, अल्लाह तेरे गुनाह को माफ़ कर देगा। एक नसीहत याद रखना, कभी भी गुनाह हो जाए तो गुनाह जो है ये जरासीम है और नेकियां ये एंटीबायोटिक है। किसी का जरासीम होता है तो एंटीबायोटिक देते नहीं देते ताकि वो जरासीम ख़त्म हो जाए, तो नेकियां एंटीबायोटिक है, फौरन एंटीबायोटिक ले लो, फौरन नेकी करो, गुनाह हो गया गफलत की वजह से। महरूम कौन रहता है? जो उस गुनाह को बार बार करे वो ख़त्म हो जाता है। किसी को जिना की आदत है, अब एक मर्द हो गई, चुक हो गई, अब चुक हो गई आदमी अल्लाह चुपके से अल्लाह ताला से माफ़ी मांगे, किसी मौलवी साहब से जाकर मसला में पूछे, कभी भी आपसे गुनाह हो गया तो किसी मुफ्ती साहब के पास जाना मत, कहता मुफ्ती साहब क्या जाकर बोले अल्लाह ने पर्दा डाला है, पर्दा डाले रहने दो, चुक हो गई, माफ़ी मांगो अल्लाह ताला से, इसके अलावा कोई रास्ता नहीं है। आप मुफ्ती साहब को कहोगे तो आपका ऐप गया वहाँ, मुफ्ती साहब ने बीवी को कहेंगे तो वो भी गया आगे, वो बीवी उसके सहेली को कहेगी वो आगे गया। इसलिए फुकाहा ने लिखा है कि गुनाह हो गया इस किस्म का, किसी पीर साहब से पूछना नहीं, किसी इमाम साहब से पूछना नहीं, किसी भी मौलवी साहब से पूछना नहीं, चुपके से अल्लाह को कहकर अपना मामला क्लियर करो कि अल्लाह तू मुझे माफ़ कर दे। और एक बात जो इमाम शाफी ने लिखी है, मैं अपनी तरफ से नहीं कहता, वो कहते हुए डरता हूँ लेकिन सुना देता हूँ, एक किताब है दीवान शाफी, उसमें इल्म हिकमत की बातें बहुत भरी हुई हैं, बहुत भरी हुई। अल्लाह करे किसी आलिम को अल्लाह तौफीक दे और उसका उर्दू में तर्जुमा करें। अब हमें तो हिम्मत रही नहीं, दीवान शाफी यहाँ तो मिलेगी नहीं हिंदुस्तान में, लेकिन अरबों में भी शायद मिलना मुश्किल, लेकिन कहीं ना कहीं ढूँढोगे तो मिलेगी मिस्र कुतुब खानों में, लेकिन वहीं के रहने वाले थे। तो उनमें उन्होंने इल्म हिकमत की बातें लिखी है, उन्होंने एक बात लिखी है इमाम शाफी ने कि किसी ने भी जीना किया तो ये कर्जा है, उसके औलाद में जीना ज़रूर होगा। इमाम शाफी और दलील में लाए हैं तबरानी की रिवायत, इमाम शाफी का तो एक मकाम है ना, कोई छोटा आदमी तो है नहीं, पूरा मजहब है उनका, और ये शवाफी हजरत ही है। हाँ, कि उसका दलील में नहीं लाए कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम पाक दामन रहो तो तुम्हारी औरतें पाक दामन रहेगी, तुम पाक दामन नहीं रहोगे तो तुम्हारी औरतें भी पाक दामन नहीं रहेगी। ये मेरा जो सबक चले अभी जिना से बचिए, मेरा सबक चले तो 54 नंबर पर आकर मैं रुका हूँ, उसमें सारी हदीसें मैंने बयान की है। 54 नंबर पर आकर मैंने स्टॉप किया, अभी मेराज का बयान चल रहा है, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मेराज का जो सफ़र हुआ वो सफ़र, चूँकि मेराज का महीना है तो 15-16 दिन वो चलेगा, फिर उसके बाद सबक शुरू होगा। इसलिए हर वो काम जो काम यानी जिना के करीब भी मत जाओ, जिना करो या न मत करो ये तो बड़ी चीज़ है, वला तकरबु जिना के जिना के करीब भी मत जाओ, इसका ख्याल करो। और एक बात मैं दुल्हनिया से कहता हूँ, आप ख़ास तौर से सुनना, मेहर की जो रकम होती है, मेहर की रकम सबसे ज़्यादा बरकत वाली मेहर की रकम होती है। मेहर की रकम की खसूसियत यह है कि एक रुपया मेहर की रकम का आपका 1000 करोड़ रुपये का कारोबार है, एक रुपया आपने मेहर की रकम का उसमें डाल दिया, उस कारोबार में कभी भी नुकसान नहीं होगा।
इतनी बरकत वाली रकम होती है, क्योंकि कुरानी रकम है। कुरानी क्या का कुलू अशरबू हनी अमरिया, खाओ पियो मज़े ले लेकर, कुरान कह रहा है। इसलिए आदमी अस्पताली तो दुल्हन से कहते थे कि थोड़ी सी मेहर की रकम अपने पास में रख लेना भाई, समझा बुझा कर, दादागिरी करके नहीं। तो थोड़ी सी 10,000 मेहर है, मिसाल दे रहा हूँ, 1,000 रुपया थोड़ा सा मोहब्बत के साथ भी मुझे हदिया दे दे, वो बरकत वाली। तो अस्पताली के यहाँ मामूल था, वो दुल्हन से कहते थे जब निकाह बढ़ाते थे तो कहते थे कि मेहर की रकम भी संभाल के रखो। तीन चीज़ें संभाल के रखते थे अस्पताली, बारिश का पानी, मेहर की रकम और शहद। और कोई बीमार आता तो तीनों को जो है मिलाकर उसको मेहर की रकम से शहद दिलवा खरीद लेते थे वो, और भी पिला देते थे, और कहते थे कि बस अब जाए बीमारी तेरी गई। चुनांचे वो मेहर की रकम की खरीदी हुआ खरीदा हुआ शहद वो ही बरकती, बारिश का पानी बरकती, उसको पिलाते और पिला कर कहते अल्लाह तुझे शिफा दे। एक हफ्ते के बाद माशाल्लाह अच्छा खासा बनकर वापस आता। इसलिए मोटी मोटी बातें हैं, लेकिन मेहर की रकम रखने के लिए दूसरी शादी मत करना। तो पहली शादी तो हो गई, अब जो है दूसरी शादी क्यों, मेहर की रकम हो गए ना आप। ये तो मौलवी की बात है, इसे पकड़ते हैं ना अभी, ताकि जो है वो पूरा बचे, वो जो है वो चलेगी, अभी तुम्हारी बीवी के पास रखी होगी। अल्लाह ताला खैर और बरकत का मामला फरमाए। आगे सब लाइए, शकील इब्न अब्दुल करीम शेख कौन है? आपकी साहबजादी है, माशाल्लाह। आपने आयशा से पूछ लिया? अच्छा, पानी देना। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैह व नऊदु बिल्लाहि मिन शुरूरि अन्फुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ला लह व मन युदलिलहु फला हादिया लह व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लह ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليمًا كثيرًا كثيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال الله سبحانه وتعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال الله سبحانه وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال الله سبحانه وتعالى يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي وقال فمن رغب عن سنتي فليس مني
او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام. بھائی زید ابن ناصر جی, آپ ہیں زید ابن ناصر خان, آپ کے نکاح میں عائشہ بنت شکیل ابن عبد الکریم شیخ کو میں دے رہا ہوں 19 مثقال سونا زیورت کی شکل میں نقد, نقد ہے نقد. تو آپ نے عائشہ بنت شکیل ابن عبد الکریم شیخ کو اپنے نکاح میں قبول کیا؟ اس میں کہو قبول کیا. کہو میں نے اس کو اپنے نکاح میں قبول کیا. بارک اللہ لکم اجمعین. میری عادت ہے کہ دلہا اور دلہن کو ہدیہ دیتا ہوں, یہ میری عادت ہے. حالانکہ ان کو مجھے ہدیہ دینا چاہیے لیکن میں دے رہا ہوں. کئی سب کو ہدیہ دیتے ہیں ان لوگ. یہ دو تصویر ہے میری, جاندار, شاندار, مالدار, دیندار. چار نام ہیں اس کے. کتنے نام ہیں بیٹا؟ جاندار, شاندار, مالدار, دیندار. ایک تصویر آپ کی ہے, ایک تصویر آپ کی بیوی کی ہے. دونوں کا رنگ الگ الگ دیا ہے تاکہ میاں بیوی آپس میں الجھے نہیں. آ رہے میری تصویر کہاں گئی, میری تصویر کہاں گئی, الجھیں گے نا. کہتے میری ہے, یہ تو میری ہے. یہ قصہ میرے والد صاحب کے ساتھ اور حضرت جی کے ساتھ ہو چکا ہے. حضرت جی رحمۃ اللہ علیہ کے ایک آدمی نے چادر دی کسی سفر میں, اسی رنگ کی انہوں نے ابا کو چادر دی. تو ابا کی عادت یہ تھی کہ کوئی بھی چیز آتی لکھ دیتے تھے میم عین پہ. تو ابا نے جو فوراً اپنی تھیلی رہتی تھی سر, وہ نکال کر میم عین پہ لکھ دیا. اچھا, اب حضرت جی کی چادر گم ہو گئی, ابا وہ چادر اوڑھ کر آئے. اب عجب علی عمر, چادر تو میری ہے. ابا نے کہا عادت میری ہے, میری ہے حضرت, ویسے آپ لے سکتے ہیں. بھائی تمہاری کیا دلیل؟ تو ابا نے لکھا میم عین پہ, پہلے سے لکھا ہوا ہے. یہ ہمارے حضرت جی کے ساتھ کسی کا سفر میں حضرت بہت مسکرائے, بہت مسکرائے. ہاں بھائی یہ کام تمہارا پکا ہے, تو میں بھی پکا کام کر کے آیا ہوں. یہ دونوں الگ الگ رنگ کی میں دے رہا ہوں. یہ برکتی تسبیح ہے, اس کا ایک ایک دانہ برکتی ہے. میرے ہاتھ سے دی ہے, پڑھ کر دی ہے. جاندار, شاندار, مالدار, دیندار. اس لیے اس پر جو ہے میں صرف ایک ہی درخواست کروں گا کہ روزانہ کم سے کم, تو سب سے کہہ رہا ہوں کہ روزانہ 24 گھنٹے میں کم سے کم 100 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنے کی عادت ڈال دینا. قل هو الله احد, اللہ الصمد, لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. تو ان شاء اللہ اس پر پڑھو گے تو ان شاء اللہ کرنٹ آئے گا, اور ان شاء اللہ تسبیح پیسہ ہی بہت لائے گی. پیسوں کی ضرورت ہے نا, پٹاپٹ پیسے آئیں گے ان شاء اللہ. لے پکڑ یہ ہدیہ آیا, اللہ قبول کرے ان شاء اللہ. اور آپ لوگ بھی پڑھو گے ان شاء اللہ بھائی 100 مرتبہ. یہ میری طرف سے ہدیہ آپ سب کو. جو دعا مانگو گے اللہ تعالیٰ دعا قبول کرے گا ان شاء اللہ. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم لک الحمد کلہ ولک المن کلہ, لك الشكر كله ولك الملك كله, لك الخلق كله ولك الفضل كله, وإليك يرجع الأمر كله, وإليك أسعد الكلم الطيب كله. لك الحمد بالإسلام, لك الحمد بالإيمان, لك الحمد بالقرآن, لك الحمد حتى ترضى, لك الحمد إذا رضيت, لك الحمد بعد الرضا. اللهم آت نفوسنا تقواها, وزكها أنت خير من زكاها, أنت وليها ومولاها. اللهم لا تردنا خائبين, بل ردنا إلى ديننا ردا جميلا. اللهم إنا نسألك الفوز في يوم القضاء, ونزل الشهداء, وعيش السعداء, والنصر على الأعداء, ومرافقة الأنبياء. يا ذا المن والعطاء, يا سميع الدعاء, يا رافع السماء. اللهم لا تنزع منا صالح ما أعطيتنا. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان, وبلغنا رمضان. اللهم سلمنا لرمضان, وسلم رمضان لنا, وسلمه لنا متقبلا. يا ذا الجلال والإكرام, اللهم اجعل ثارنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا,
वला तजअल मुसीबतना फी दीनिना वला तजअलिद दुनिया अकबर हम्मिना वला मबलग इल्मिना वला इलन नार मसीरना वजअलिल जन्नत हिया दारना व करारना ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ومن لا يرحمنا يا الله يا رحمن يا رحيم يا هادي نسألك من كل خير خزائنه بيدك ونعوذ بك من كل شر خزائنه بيدك يا ذا الجلال والإكرام اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما, اے اللہ ہماری خطاؤں سے درگزر فرما, اے اللہ اس نکاح کو بے انتہا قبول فرما, اے اللہ زوجین میں مودت اور محبت کی وجود ہونے کا اور ظاہر ہونے کا ذریعہ فرما, خاندانوں میں محبتیں پیدا فرما, الفتیں پیدا فرما, دین کے سچے خادموں کے ظاہر ہونے کا ذریعہ فرما, اے اللہ قیامت تک کے آنے والی ان کی اور ہماری نسلوں کو تو قبول فرما. جتنا مجمع آمین کہہ رہا ہے, جس کا بیٹا اور بیٹی نکاح کے لائق ہو اور غیر شادی شدہ ہو, بہترین جوڑوں کا ان کے لیے انتظام فرما, جو بے اولاد ہوں نیک صالح اولاد انہیں نصیب فرما, جن کے اولاد تو ہے مگر نافرمانے, ان کے نافرمانہ اولاد کو فرما بردار بنا دے, ان کے نافرمانہ اولاد کو فرما بردار بنا دے. اے اللہ ہمارے رجب میں برکت دے, ہمارے شعبان میں برکت دے, ہمیں تیرے رمضان تک پہنچا دے. اے اللہ اس وقت میں فرشتے بھی موجود ہیں, آسمانوں تک فرشتے موجود ہیں, اے اس مجلس کے فرشتوں, اے اس مجلس کے فرشتوں, ہمارا رب ہم سے روٹھا ہوا ہے, ہمارے رب کو منوا دو. اے اللہ تو کب تک روٹھا رہے گا, یہ امت بہت پریشان ہے, اس امت کے پریشانیوں کو دور فرما دے. اے اللہ اچانک کا خیر ہمیں نصیب فرما, اچانک کے شر سے ہماری حفاظت فرما. اے اللہ آج جمعہ کا دن ہے اور عصر کے بعد کا وقت ہے, اور عصر کے بعد جمعہ کے دن دعائیں قبول ہوتی ہیں. اے اللہ یہ جتنا مجمع آمین کہہ رہا ہے, کسی کے باپ کا انتقال ہو چکا ہے, کسی کے ماں کا انتقال ہو چکا ہے, کسی کے ماں اور باپ دونوں کا انتقال ہو چکا ہے, وہ قبروں میں انتظار کر رہے ہیں, ہمیں بھی کوئی اپنی دعاؤں میں یاد کرتا ہے کہ نہیں کرتا؟ اے اللہ ہمارے ماں باپ کی مغفرت فرما, ہمارے ماں باپ کی مغفرت فرما, ان کی ہڈی ہڈی کو جنت نصیب فرما, ان کی ہڈی ہڈی کو جنت نصیب فرما. اے اللہ جو ناجائز عشق میں مبتلا ہوں انہیں ناجائز عشق سے نجات دے دے. اے اللہ جب اس مجلس سے اٹھ کر اپنے گھروں پر جب ہم جا رہے ہوں, تیرے آسمانوں پر اعلان ہو رہا ہو, کھڑے ہو جاؤ, تمہارے گناہوں کو نیکیوں سے بدل دیا گیا, ہم سب کو تو معاف فرما دے, ہمارے بڑھاپے پر رحم فرما, ہمارے بڑھاپے پر رحم فرما. جب بھی دنیا سے جانے کا وقت آئے, کمال ایمان پر ہمارا خاتمہ فرما. درد شقا سے, سوئے قدا سے, شماتت عدا سے, سوئے منظر فجات موت سے, عافیت سے تو ہماری پوری پوری حفاظت فرما. اے اللہ پورے ممرا والوں کو قبول فرما, پورے میرا روڈ والوں کو قبول فرما, ممرا والوں کو قبول فرما, پورے بمبئی والوں کو قبول فرما, ایک ایک ذرے ذرے کو قبول فرما, ایک ایک بچے بچے کو قبول فرما. اے اللہ اگر آپ نے ہمارا نام سعید اور نیک بختوں میں لکھا ہو تو ہمارا نام انہی میں لکھے رکھی ہو, اور اگر آپ نے ہمارا نام شقیوں اور بدبختوں میں لکھا ہو تو ہمارا نام ان کے فہرست سے مٹا دینا, اور نیک لوگوں کے فہرست میں ہمارا نام لکھ لینا. لکھنا بھی آپ کا کام ہے, مٹانا بھی آپ کا کام ہے, لوح قلم بھی آپ کے پاس ہے. اے اللہ ہمیں قلب سلیم عطا فرما, یعنی بے عیب دل ہمیں عطا فرما, بے عیب دل ہمیں عطا فرما. اے اللہ جس کرم سے آپ نے ہمیں اس مسجد میں جمع کیا ہے, تیرے اسی کرم سے جنت الفردوس میں ہماری قیامت تک کی آنے والی نسلوں کے ساتھ, اور پچھلی پشتوں میں جو ایمان کی حالت میں گزرے ہوں, اے اللہ ان سب کے ساتھ تیرے نبی کے پڑوس میں تو ہم سب کو جمع فرما دے, تو ہم سب کو جمع فرما دے. اے اللہ خالی ہاتھ واپس نہ لوٹا, خالی ہاتھ واپس نہ لوٹا, تیرے دربار میں کوئی آئے خالی ہاتھ واپس چلا جائے, یہ تیری شان کے خلاف ہے, یہ تیرے علم مرتبے کے خلاف ہے,
ये तेरे बुलंदी के खिलाफ है। ए अल्लाह हमें खाली हाथ वापस न लौटा, फजल करे तो छुट्टियाँ, आदल करे तो लुटियाँ, हमारे साथ फजल का मामला फरमा दे, हमारे साथ आदल और इंसाफ का मामला न फरमा। ए अल्लाह जुमा का दिन है, तेरे नबी ने कहा है जुमा के दिन दुरूद बहुत पढ़ा करो। ए अल्लाह आपसे दरख्वास्त करते हैं जब तक हवाएं चलती रहें तेरे नबी पर रहमतें नाजिल फरमा, जब तक आसमान बाकी रहे तेरे नबी पर रहमतें नाजिल फरमा, जब तक ज़मीनें बाकी रहें तेरे नबी पर रहमतें नाजिल फरमा, जब तक समंदरों में पानी बाकी रहे तेरे नबी पर रहमतें नाजिल फरमा, जब तक जन्नत और जहन्नम बाकी रहे तेरे नबी पर रहमतें नाजिल फरमा, जब तक तेरा अर्श बाकी रहे तेरे नबी पर रहमतें नाजिल फरमा, और जब तक हजरे असवद बाकी रहे तेरे नबी पर रहमतें नाजिल फरमा, और तेरी शाह निशाद रहमतें नाजिल फरमा, तेरे नबी को बेहतरीन जज़ाए खैर अता फरमा। तेरे नबी ने हमारे लिए बहुत कुर्बानियाँ दी है। ए अल्लाह तेरे नबी ने हमको अपना भाई बहन बनाया है, ये तेरे नबी के भाई जमा हुए हैं इस वक्त में, जितने मुसलमान मर्द और औरतें हैं ये तेरे नबी के भाई बहन हैं। तेरे नबी के भाई बहनों पर रहम का मामला फरमा दे, तेरे नबी के भाई बहनों पर रहम का मामला फरमा दे। ए अल्लाह बीमारियों से निजात दे दे, हलाल बिस्तरों का इंतज़ाम फरमा, हराम बिस्तरों से उम्मत को निजात दे दे। ए अल्लाह हवाओं के साथ बहुत खैरें आती हैं, वो खैरें हमारे लिए मुकद्दर फरमा दे, हवाओं के साथ बहुत बुराइयाँ आती हैं, उन बुराइयों से तो हमें बचा ले। ए अल्लाह जिसके दिल में जायज़ मुरादें हों आप जानते हैं, आपके बंदे बंदियाँ जानती हैं, आफियत से उन सब के जायज़ मुरादों को पूरी फरमा कर उसमें खैर के शक्लें और सूरत पैदा फरमा। ए मौलाए करीम हमें मांगना नहीं आता मगर तुझे देना तो आता है, अपने कर्म से अता फरमा। ए खूबसूरत पर्दे वाले, ए खूबसूरत चादर वाले, ए पहाड़ों के वजनों को जानने वाले, ए समंदरों के पैमानों को जानने वाले, ए कव्वे के बच्चे को उसके घोंसले में रोज़े पहुँचाने वाले, ए पहाड़ों के वजनों को जानने वाले, ए वो पाक ज़ात हमारी आँखें तुझे नहीं देख सकती, तेरी आँख हर वक्त हमें देखती रहती है, तो हमारे करीब है हम तुझे नहीं देख सकते। ए अल्लाह इस उम्मत की इज्तिमाई और इंफरादी परेशानियों को दूर फरमा, और ख़ास दुआएं मैं ये करता हूँ इस मुबारक घड़ी में कि अल्लाह इस वक्त से लेकर क़यामत तक जितनी तेरी मखलूक आए, इंसान, जिन्नात, चरिंद, परिंद, मछलियाँ, कमरियाँ, चिड़ियाँ, शेर, सांप, बिच्छू, जितनी तेरी मखलूक आए जो तूने पैदा किए, उन सब की जो ज़रूरत हो उन ज़रूरतों का जो गैब से तकफ़ुल फरमा, और उनकी जो परेशानियाँ हो उन परेशानियों को दूर फरमा, और अपने फ़ज़्ल करम से हमारी दुआओं को कबूल फरमा, इस निकाह में बे इंतहा बरकत का मामला फरमा, युसर का मामला फरमा, सहूलत का मामला फरमा। इन अल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अला नबी या अय्युहल्लज़ीन आमनू सल्लू अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा। اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه عبدك ونبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أنت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اے ہمارے پیارے اللہ मैंने जो तश्कील की है सबकी 100 मरतबा रोज़ाना सुरह अखलास पढ़ने की, मेरी तश्कील पर जो रोज़ाना 100 मरतबा सुरह अखलास पढ़े, ए अल्लाह उसकी सारी दुआओं को कबूल फरमा, ए अल्लाह उसकी सारी दुआओं को कबूल फरमा, ए अल्लाह उसकी सारी दुआओं को कबूल फरमा, और उसकी परेशानियों को दूर फरमा, और जो मांगे वो अता फरमा, जो मांगे वो अता फरमा, और अपने फ़ज़्ल करम से हमारी दुआओं को कबूल फरमा। सुभान रब्बिना रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। एक ऐलान सुन लो भाइयों, एक ऐलान सुनो, मैं आप हजरात को सलाम करता हूँ, सलाम का जवाब दे दें, मुझे रास्ता दे दें, मुसाफा न करें, बूढ़ा आदमी हूँ, मुसाफा दुल्हनिया से आप लोग करो और करना भी चाहिए,
उनसे मुसाफा करो, मान का करो, मुबारकबादी दो। बस आपको मुबारकबादी में एक जुमला कहता हूँ, ना सिर्फ सुन लेना, मुबारक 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 बेहक नून व यासीन व तबारक। जगह दे।